यकीन मानिए, अब इस घर का लुक हर दिन बदलने वाला है, क्योंकि शुरू हो चुका है सबसे जरूरी फिनिशिंग स्टेप। कैपिटल होम्स में लाइट फिटिंग के बाद अब फर्स्ट कोट पुटिंग का काम तेजी से चल रहा है। यही वो लेयर है जो दीवारों को शानदार फिनिश के लिए तैयार करती है, ताकि अगला काम कारपेंटर बिना किसी रुकावट के शुरू कर सके। हर स्टेप प्लानिंग के साथ आगे बढ़ रहा है। बस कुछ ही दिनों में ये घर एक अलग ही रूप में नजर आएगा। क्या आप इसका फाइनल ट्रांसफॉर्मेशन देखना चाहेंगे? फॉलो जरूर करें।